तो गाइस आज मैं आ जाता हूँ अपने दोस्त के यहाँ पर पानी पूरी खाने के लिए। तो यार घर पे ना बिट्टू ना इतना ज़्यादा परेशान कर रहा था ना यार, बहुत ही ज़्यादा काटने के लिए। तो फिर मैं बाथरूम में आ जाता हूँ थोड़ा फ्रेश व्रेश होने के लिए। तो यार फ्रेश होने के लिए यार थोड़ा बॉडी वीडी तो दिखना मांगता है यार। तो इसके लिए मैं बॉडी वीडी दिखाने के लिए बैठ गया। तो यहाँ पर बच्चे लोग ना सॉडी को देख के ना बहुत ही ज़्यादा खुश थे, उसकी जीप को देख के ज़्यादा करके। तो मैंने ज़रा सा लाइट क्या बंद क्या कर दी, तो पड़ोस के बच्चे लोग भी आके घुस गए यार टीवी देखने के लिए। तो फिर मैं निकल पड़ता हूँ अपने दोस्त के यहाँ पर पानी पूरी खाने के लिए। तो यहाँ देखता हूँ तो यहाँ पर क्रिकेट का मैच चालू था यार, बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग। तो मैं आ जाता हूँ रोड पे यार, काफ़ी ज़्यादा भीड़ थी रोड पे, मार्केट था संडे का। तो ये यार मेरा दोस्त पानी पूरी वाला, तो यार इसकी दुकान पे यार थोड़ा टेस्ट करते हैं पानी पूरी। तो यार इसका हाय हेलो। तो यार देखते हैं थोड़ा टेस्ट करते हैं इसकी पानी पूरी कैसी है यार, वहाँ बहुत ही ज़्यादा टेस्ट है यार। आप लोग भी आओ खाने के लिए। तो यार चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में।